ये जगह बेहद खतरनाक है। पानी का बहाव बहुत तेज है। यहाँ तो मौसम भी कड़ी परीक्षा लेता है। इसे पार करना आसान नहीं है। यहाँ एक कदम आगे बढ़ाओ तो 2 कदम पीछे आ जाओ। कोई और जगह होती तो मैं यहाँ से छलांग लगा देता, लेकिन वो जो पत्थर हैं वो बहुत फिसलन भरे हैं। अगर मैं नीचे गिरा तो मेरा टिकट कट जाए। इस पर चढ़कर आसपास के इलाके का अंदाजा हो जाएगा। मैं पहली बार दलदल, पानी और पेड़ों के अलावा कुछ और देख पा रहा हूँ। यहाँ